तो बच्चों लेट्स रीड द क्वेश्चन फर्स्ट। हमारा क्वेश्चन है लब इज अ हार्ट साउंड विच इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। लब एक हृदय की ध्वनि है जो कि हर कार्डियक साइकिल के दौरान प्रोड्यूस होती है। रीजन है इट इज एसोसिएटेड विद द क्लोजर ऑफ द ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्स। ये जो है ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्स के क्लोजर से रिलेटेड है। हमारा इस क्वेश्चन का की कंसेप्ट है कि कार्डियक साइकिल क्या होती है। कार्डियक साइकिल हमारी हृदय से रिलेटेड एक साइकिल है विच इंक्लूड all the activities of heart throughout one complete heartbeat। यानी कि एक कंप्लीट हार्ट बीट बनने में जितनी एक्टिविटीज़ होती हैं उन्हें हम कार्डियक साइकिल बोलते हैं। अब ये एक्टिविटीज़ जो है वो वॉल्यूम रिलेटेड, फिजिक्स, प्रेशर रिलेटेड, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज़ कुछ भी हो सकती हैं। अब क्वेश्चन देखें तो क्वेश्चन है लब के बारे में पूछ रहा है। तो ईच कार्डियक साइकिल, हर कार्डियक साइकिल के दौरान दो तरह के साउंड प्रोड्यूस होते हैं। टू साउंड्स आर प्रोड्यूस, फर्स्ट इज लब एंड सेकेंड इज डब। ये लब और डब नाम के दो तरह के साउंड हर कार्डियक साइकिल में प्रोड्यूस होते हैं। लब जो प्रोड्यूस होता है वो बाय द क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व। बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व के बंद होने से लब साउंड प्रोड्यूस होता है और डब साउंड जो है क्लोजर ऑफ सेमी ल्यूनर वॉल्व से ये डब साउंड प्रोड्यूस होता है। पहला साउंड होता है लब, दूसरा साउंड होता है हमारा डब। बोथ ए एंड आर आर करेक्ट और आर जो है वो रीजन जो है करेक्टली डिफाइन कर रहा है असर्शन को। द फाइनल आंसर टू द क्वेश्चन इज ऑप्शन ए। I hope you all understand it well. Thank you very much. Good luck.